इमली का बीज ले लीजिए और इमली का बीज लेकर उसको तवा पर अच्छी तरह से भूंज लीजिए और भूंजने के बाद डॉक्टर वीरेंद्र आपका स्वागत करता हूं वीरेंद्र आयुर्वेदा चैनल पर। मैं आपको एक औषधि बतला रहा हूं खांसी का। खांसी में सीने में कफ जम गया है, रोगी खांसते खांसते बेचैन है, कफ नहीं निकल पाता है। अगर कफ निकल भी जाता है तो उसमें रक्त मिश्रित कफ निकलता है या कफ पीला निकल रहा हो या क्षय का खांसी हो, इस औषधि के सेवन करने से सारी बीमारियां दूर हो जाता है। तो मैं औषधि बतला रहा हूं, इमली का बीज ले लीजिए और इमली का बीज लेकर उसको तवा पर अच्छी तरह से भूंज लीजिए और भूंजने के बाद ऊपर वाला फुलकैया जो है उसको हटा लीजिए और ऊपर वाला फुलकैया हटाकर उसको चूर्ण बना लीजिए। चूर्ण बनाने के बाद एक शीशी के पात्र में उसको रख दीजिए और 10 ग्राम चूर्ण निकालकर 1 चम्मच घी ले लीजिए और आधा चम्मच शहद लेकर उसको फेंट करके प्रातःकाल, दोपहर, संध्या को, रात्रि को सोते समय खाने से आपको 24 घंटे के अंदर में खांसी जो है ठीक हो जाएगा। खांसी का वेग समाप्त हो जाएगा। जो रक्त मिश्रित कफ निकल रहा है वो भी समाप्त हो जाएगा। पीला कफ निकल रहा है वो भी समाप्त हो जाएगा। श्वास नली को साफ करता है। श्वास लेने में किसी तरह का दिक्कत नहीं होता है। यह औषधि बहुत अचूक औषधि है, इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। और वीडियो देखने के लिए मैं आपको धन्यवाद दे रहा हूँ। जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद।